हेलो, वेलकम टू कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम यूनिवर्स यूट्यूब चैनल। सीजीएल का जो टायर 2 एग्ज़ाम है, इसमें सेक्शन 3 में एक डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट मॉड्यूल दिया गया है। ये इस बार पहली है। पहले सीपीटी होता था, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट। इस बार ये डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट दिया गया है। टाइपिंग टेस्ट बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहा था कि टाइपिंग टेस्ट में स्पीड क्या रहेगा, क्या CHSL की तरह 35 रहेगा या और कुछ। रेलवे में एनटीपीसी में 30 स्पीड लगा था। एक्यूरेसी भी कितने लगेगा और एरर कितना होगा, तो ठीक ठाक चले जाएगा। तो इसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इसके नीचे आप ये नोटिफिकेशन है, इसके नीचे जब आप आओगे तो आप देख सकते हो कि इसका स्पीड दिया गया है। ये जो टाइपिंग के स्पीड है, ये 15 मिनट आपको दिया जाएगा और 2000 आपको किस डिप्रेशन प्रेस करना है। तो अगर आप स्पीड निकालें तो 27 वाट पर मिनट इसका स्पीड आ रहा है करीब करीब। ये ज़्यादा टफ नहीं है, ये हो सकता है। एक मंथ आप प्रैक्टिस करोगे तो ये स्पीड अचीव कर लोगे। ठीक है। CHSL का जो पोस्ट था उसके लिए जो स्पीड था 35, वो अचीव करना थोड़ा मुश्किल था, लेकिन ये 27 स्पीड अचीव करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसमें और एक इजी चीज़ है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, वो आपको खुश कर देगा कि इसका CHSL में जो एरर परसेंटाइल है वो UR के लिए 5% दिया जाता है कि 5% तक आप एरर कर सकते हैं। EWS और OBC के लिए 7% दिया जाता है और SC ST के लिए शायद 10% दिया जाता है। लेकिन इसमें जो एरर परसेंटेज है ये बहुत ज़्यादा है। तो ये एक खुशखबरी है कि आप उतना अच्छे से टाइप अगर ना भी कर सकते, एरर ज़्यादा भी होता है तो चल जाएगा। दिखा देता हूँ आपको कि एरर परसेंटेज क्या है। एरर परसेंटेज के लिए आपको नीचे जाना होगा। ये देखिए, जो मोड ऑफ सिलेक्शन पे ये जो है टायर 2 सेक्शन 1 सेक्शन 2 के लिए ये है फर्स्ट पेपर के लिए। लेकिन सेकेंड पेपर में भी देखिए ये है जो 16.2, ये टाइपिंग के लिए बोला जा रहा है। यूआर के लिए देखिए एरर परसेंटेज आपको 20% दिया गया है, जो बहुत ज़्यादा है। आपको 5% मिलता है और किसी भी एग्ज़ाम में, रेलवे हो, CHSL हो और किसी भी एग्ज़ाम में। लेकिन यहाँ पर 20% तक भी आप एरर कर सकते हो, आप पास हो जाओगे। OBC EWS के लिए तो और भी ज़्यादा खुशखबरी, आप 25% तक भी एरर कर सकते हो, आप पास हो जाओगे। एंड ऑल अदर जो कैटेगरी है SC ST, उसके लिए 30% एरर। मान लीजिए 30% बहुत ज़्यादा एरर होता है, तो 30% ST हो, आप SC हो, तो 30% एरर करोगे तब भी चला जाएगा। लेकिन एक और क्वेश्चन है कि बहुत सारा पोस्ट है, तो किसमें क्या टाइपिंग स्पीड लगेगा। देखिए, जो पोस्ट CHSL का ऐड हुआ है, पोस्टल असिस्टेंट सॉर्टिंग असिस्टेंट, उसके लिए आप, और जो टैक्स असिस्टेंट वाला पोस्ट है वो डेस्ट में आता है, तो उसका स्पीड 27। लेकिन उसका एक्यूरेसी, इस नोटिफिकेशन में भी बोला गया है कि उसका एक्यूरेसी SSC तय करेगा और ये जो एक्यूरेसी 20%, इससे वो लोअर ही होगा। मुझे जितना पता है कि वो 5% और 7% वाला जो एक्यूरेसी है वो भी वही दिया जाएगा। तो आपको वो दो पोस्ट, पोस्टल असिस्टेंट सॉर्टिंग असिस्टेंट टैक्स असिस्टेंट के लिए तो 5% एक्यूरेसी में ही करना पड़ेगा। लेकिन CGL का जो और पोस्ट है जिसमें पहले कुछ टाइपिंग नहीं लिया जाता था, उस पोस्ट में आप 27 स्पीड रखना पड़ेगा और एरर 20%, 25%, 30% तक भी चलेगा। ठीक है। मेरे को लगता है कि आपको मैं समझा सकता हूँ। ठीक है। तो जो लोअर पोस्ट है टैक्स असिस्टेंट PASA, पोस्टल असिस्टेंट स्टार्टिंग असिस्टेंट, इसके लिए 27 स्पीड 27 ही, लेकिन एक्यूरेसी 5%, OBC के लिए 7%। लेकिन इस बाकी जो पोस्ट है उसके लिए बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन दिया गया है। ठीक है। थैंक यू।